हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं प्रकाश माइलस्टोन एवरीडे में आज एक नया वीडियो लेके आपके सामने आया हूँ। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और खुशहाल होंगे। वेलकम टू माय चैनल। आज आपके लिए मैं एक इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। अगर आपके पास में कोई 2016 फर्स्ट जनरेशन ऑफ ब्रेजा और सेकंड जनरेशन ऑफ डिजायर और फर्स्ट एंड सेकंड जनरेशन ऑफ बलेनो, अगर ये कैटेगरी की गाड़ी है तो शायद आप एक्सपीरियंस कर रहे होंगे जैसे स्टीयरिंग में स्टिकीनेस और टक टक खटखट टाइप का जो आवाज़ है वो आपके पास आया होगा। और इसके लिए मैं आपको एक सही तरीका इसको ठीक करने का जो एक मेथड है, काफ़ी कारगर मेथड है, वो मैं आपके सामने लेके आया हूँ। जैसा ये सुजुकी ने भी रिपोर्ट किया है कि ये एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, तो अगर आपका व्हीकल विद इन वारंटी है तो ऑब्वियसली ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कंपनी चेंज करके देगा। बट इफ़ आपका गाड़ी 5 साल से ज़्यादा पुराना है और 1 लाख किलोमीटर जो भी वारंटी का जो कैपिंग है उसके ऊपर चला गया है तो ऑब्वियसली आपको काफ़ी भारी नुकसान हो सकता है। इसके लिए आपको स्टीयरिंग का जो इंटायर कॉलम है वो चेंज करने का दरकार है, कंपनी ऐसा बोलता है। आइए जानते हैं कि ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हुआ कैसे। ये जो सीरीज़ के जो गाड़ियां हैं बलेनो, ब्रेजा एंड डिजायर, इसमें जो स्टीयरिंग कॉलम का जो सबसे निचला वाला हिस्सा है, जो ये पिक्चर इलस्ट्रेशन में भी मैंने दिखाया है, इसमें सबसे निचला वाला हिस्सा में एक मोटर होता है और उसका एक कनेक्टेड रॉड रहता है। वो जो मोटर और जो कनेक्टेड रॉड के बीच में एक स्क्वायरल टाइप का एक यूनिट होता है जिसमें ग्रीजिंग काफ़ी अच्छा होना चाहिए, लेकिन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम वो ग्रीजिंग सूख जाता है। हो सकता है सुजुकी ने जो ग्रीज इस्तेमाल किया है वो ठीक ग्रेड का ग्रीज इस्तेमाल नहीं किया है। इसके लिए वो जो सूखने का कारण से आप जैसे फुल टर्न अराउंड करते हैं तो वापस भी नहीं जाता है स्टीयरिंग, और स्टीयरिंग में एक स्टिकीनेस और एक कट कट टाइप का एक नॉइज उसमें कंटिन्यूसली आता रहता है। तो ये सुजुकी का एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है और इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना चाहिए मैं आपको बताता हूँ। ये प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है। सुजुकी में अगर आप जाते हैं तो दे विल चार्ज अराउंड 22,000 to 25,000 फॉर द कॉलम, जो उसका कॉस्ट और लेबर मिला के तकरीबन 22 से लेकर 25,000 के बीच में वो चार्ज करेगा। बट अभी कहानी यहीं तक ख़त्म नहीं होती है, क्योंकि ये रिपेयर हो सकता है। क्योंकि मैं इसलिए कॉन्फिडेंट के साथ बोल पा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास जो मैं गाड़ी में अभी बैठा हुआ हूँ ये ब्रेजा गाड़ी है और ये तकरीबन 1 लाख किलोमीटर क्लॉक हो चुका है, और इसमें ये जो प्रॉब्लम था वो ऑलमोस्ट अराउंड 50,000 किलोमीटर में आ चुका था। बट इसका जो वारंटी पीरियड है वो ख़त्म हो चुका था, 5 साल हो चुका था, तो इसका वो वारंटी क्लेम में नहीं मिला। तो इसके लिए काफ़ी रिसर्च करने के बाद में मैं क्या डिसीजन किया, एक सुजुकी का ही फिटर को मतलब इंजीनियर को कंसल्ट करके कंपनी के अंदर नहीं, ये उसका कोई प्राइवेट गैराज में मैंने काम कराया, उसमें कुछ नहीं किया। इसका मैं जो रिपेयर प्रोसेस है, अगर कोई वर्कशॉप या फिटर या कोई मैकेनिक भी इसको देख रहे हैं तो आपके लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। ये प्रॉब्लम सॉल्व करने का जो सिंपल मेथड क्या है, इसका स्टीयरिंग कॉलम को निकाल के जो मोटर और कॉलम को अलग करते हैं तो वहाँ पे एक स्क्वायरल सा एक पार्ट होता है, वो आपको दिख जाएगा कि वो काफ़ी ड्राई है। तो उस पर आपको हाई ग्रेड का जो हाई ग्रेड की ग्रीज होती है वो आपको इस्तेमाल करना है, और उसको वहाँ पे अच्छी तरीके से आप उसको ग्रीजिंग करते हैं तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, और इसके लिए आपको ज़्यादा पैसे खर्चा करने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ये टोटल प्रोसेस में मेरा कितना खर्चा हुआ मैं आपको बताता हूँ। मैंने ग्रीज और ये सब मिला के वो तकरीबन 200-250 रुपये का ग्रीज मैंने ख़रीदा, जो कि हाई ग्रेड का था, अच्छा ग्रेड का था। और इसको स्टीयरिंग कॉलम को डिसेंबल करने और असेंबल करने और वहाँ पे ग्रीजिंग करने का प्रोसेस में मैंने फिटर को ऑलमोस्ट अराउंड 2,500 मैंने पे किया है। तो तकरीबन 3,000 के अंदर में
ये मेरा प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ है और मेरे को 25,000 खर्चा करने का ज़रूरत नहीं पड़ा है। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और मैं समझ सकता हूँ कि आपको ये प्रॉब्लम अगर आपने फेस किया है तो डेफिनेटली आप इस तरीके से ये वाला प्रोसेस फॉलो करके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच और ऐसे ही वीडियो में लेके आता रहूँगा। आप हमारे साथ बने रहिए। थैंक यू वेरी मच।